स्वामी जी, आज आप कौन सा पौधा लगाने वाले हैं? और अगर आपके हाथ में एक खुरपी हो और थोड़ी सी ज़मीन से मिट्टी निकले तो कुछ मज़ा आया स्वामी जी। अब क्या करो, उसके लिए तो आगे जाना पड़ेगा, लेकिन आज यहीं बैठे बैठे लगा देते। गमलों के अंदर ही ना ये लाजवंती ऐसे लगा सकते हैं, है ना। तो ये हमने तो हल भी चलाए हैं, फावड़े भी चलाए हैं, खुरपी भी चलाई है। और देखो ये लाजवंती जो हमने लगाई है ना, इसके गुण बड़े जोरदार हैं। लाजवंती की जो जड़ है उसको गले में बांधने से खांसी में आराम होता है। कॉस्मेटिक के तौर पर लाजवंती की जड़ अश्वगंधा के साथ घिस करके लगाने से बहुत प्रकार के चर्म रोग दूर हो जाते हैं। यूरिन इन्फेक्शन में भी इसकी जड़ बड़ी फ़ायदेमंद होती है। और लाजवंती पेट और पाइल्स की प्रॉब्लम में भी इसका पूरा पंचांग, इसको उखाड़ करके, इसको पीस करके, मिक्सी में घोट करके, इसको छान करके और थोड़ा सा उसके अंदर मिश्री मिला करके ले ले तो बवासीर तक इससे ठीक हो जाती है। इतने गुण हैं इसके। और इसको देख करके ये भी लगता है इनमें भी संवेदना है। देखो ऐसे इसको किया और एकदम से ऐसे करते ही ये ऐसे मुरझा जाती है। और इसीलिए इसे स्वामी जी छुई मुई भी कहा जाता है। पेड़ों में भी जीव होता है, आत्मा होती है, ये पता लगता है। इसे छू के बड़ा खुशी मिलती थी बचपन में जब ये पौधा कहीं नजर आ जाता था।